बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाजिर हूँ आपकी खिदमत में कराची और मलिका इलाकों और तौतकाए साइक्लोन के ताज़ा तरीन अपडेट के साथ। मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक ये समुद्री तूफान अब आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होता जा रहा है। सबसे पहले कराची के मौसम पर बात की जाए तो कराची और मलिका इलाकों में आज शाम तक दर्जा हरारत में कमी आ जाएगी, क्योंकि समुद्री तूफान अब आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होता जा रहा है। ये कल रात तक ही गुजरात से टकरा चुका था, जैसा कि हम लोगों ने आपको अपडेट किया था। अब ये गुजरात की तरफ जाएगा और ये गुजरात की तरफ जा चुका था और इधर तूफानी सैलाबे तबाही मचाता हुआ आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होता जा रहा है। अब ये समुद्री तूफान आगे दूसरी भारतीय रियासतों की तरफ निकलेगा और वहां पर आखिरी बार बारिश बरसा के खत्म हो जाएगा। अब आप लोगों को बताते चलें कि इसी दौरान दूसरे मुकामात पर कराची और मलिका इलाकों में आज शाम 5 बजे तक गर्मी की शिद्दत में खतरनाक जानलेवा इजाफा हो सकता है। अलबत्ता 5 बजे के बाद 6 या 7 बजे मतलब जुज़वी अबर आलूद हो जाएगा और मौसम खुशगवार हो जाएगा। अब आप लोगों को बताते चलें कि महकमा मौसमियात के मुताबिक ये समुद्री तूफान अब आहिस्ता आहिस्ता कमजोर हो रहा है और इसके अंदर 2-3 बारिशें भी असरअंदाज हो सकती हैं। अब आप लोगों को बताते चलें कि सुबह सिंध के जो आके थर के इलाके हैं उधर गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, क्योंकि ये सिस्टम के कुछ इंतहाई कम असरात उधर सुबह सिंध की किसी हिस्से को असरअंदाज कर सकते हैं और वाघा बॉर्डर से जुड़े हुए इलाके सुबह सिंध के साहिली इलाकों में गरज चमक और आंधी के साथ बारिश का इम्कान है। बारिश के इम्कानात थर पार कर मिट्टी, उमरकोट, सांगड़, मीरपुर खास, नवाबशाह और मलिका इलाकों तक महदूद हो सकते हैं। ये साइक्लोन उधर हल्की फुल्की बारिश बरसाता हुआ या फिर अच्छी बारिश बरसाता हुआ दूसरी भारतीय रियासतों की तरफ निकल जाएगा। अब आप लोगों को बताते चलें कि ये सिस्टम जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता सुबह सिंध के साहिली इलाकों से निकल रहा है और आगे जाके इंतहाई कमज़ोर शिद्दत में, और ये तौतकाए साइक्लोन अगले 1 या 2 दिन में मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा और तौतकाए तूफान पूरी तरह रिमूव हो जाएगा। अब आप लोगों को बताते चलें कि 27 अगस्त या फिर 26 अगस्त के आसपास बांग्लादेश और ढाका के तमाम इलाकों में एक इंतहाई खतरनाक ट्रॉपिकल स्टॉर्म या फिर साइक्लोन बन सकता है, जिसके ज़रिए असर बांग्लादेश के तमाम इलाकों में शदीद खतरनाक बारिशों का इम्कान है। लेकिन इसमें अभी 5-6 तब्दीलियां मुमकिन हैं, लेकिन ये समुद्री तूफान के असरात दोबारा से इंडिया की तरफ लग रहे हैं। ये जो हमें समुद्री तूफान दिखाई दे रहा है ये 25 या फिर 26 मई से असरअंदाज हो सकता है, जो कि ये हवाएं अपनी तरफ इंडिया की तरफ खींच सकता है। ये इंडिया के मशरकी और मगरबी इलाकों को असरअंदाज करेगा, जिसके जरिए असर उर्दा तूफानी बारिशें बरसाएगा। अलबत्ता इसकी डायरेक्शन का अंदाज़ा लगाना अभी मुमकिन नहीं, क्योंकि आगे जो रडार हैं वो ये नहीं दिखा रहे कि ये आगे क्या होने वाला है। अलबत्ता 5-6 दिन में ये वाज़ेह हो जाएगा कि ये आगे कहाँ आएगा। अगर ये कराची में आ जाता है तो कराची में शदीद तूफानी सैलाबी और समंदर पर ख़तरनाक तुग़यानी का इम्कान है, लेकिन ये समुद्री तूफान अभी बांग्लादेश तक ही महदूद हो सकता है, अभी तक ये तश्कील नहीं पाया है। ये समुद्री तूफान पहले एक लो प्रेशर बनेगा जिस तरह तौतकाए समुद्री तूफान बना था, और महकमा मौसमियात ने अभी तक इस समुद्री तूफान को कोई नाम नहीं दिया है। अलबत्ता इसकी ज़्यादा हमारे पास इंफॉर्मेशन आई तो आप लोगों के साथ टाइमली शेयर कर दी जाएगी और आप लोगों को बता दिया जाएगा कि इसकी मुसलसल कहाँ जा रही है डायरेक्शन। नाज़रीन, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट। अगर कराची में किसी भी हद तक या फिर किसी भी वजह से बारिश के इम्कान बन जाते हैं तो आप लोगों को उसी वक्त अपडेट कर दिया जाएगा, या फिर साइक्लोन का रास्ता किसी भी हद तक तब्दील होता है तो आप लोगों को पहले ही अपडेट कर दिया जाएगा। अगर बारिशें होने लगी तो आप लोगों को पहले ही अपडेट कर दिया जाएगा। अल्लाह हाफिज़, मिलते रहेंगे आगे की वीडियोस में।